अलमदुल्ल رب रबीआलम वसला والسلام على رسول करीम दीन इस्लाम कुछ दिनों का महीनों का या त्यौहारों का महीना नहीं है इस्लाम जिंदगी गुजारने का एक तरीक़ा है जो मेरे रब ने जो इस कायनात को तख्लीक करने वाला है उसका बताया हुआ रास्ता है उसने इंसान को पैदा किया और पैदा करके ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा बताया उसे और बताया कि इस तरीक़े पर अगर चलोगे तो कामयाब हो और इसकी मुखालफत करोगे तो नुकसान में जाओगे दोनों रास्ते उसने हमें बता दिए और ये इंतज़ाम भी किया फिर कि हमें याद रहे भूलें ना हम हर रोज़ दिन में पांच मरतबा एक तरीक़ा मुकर किया कि हम अपने अल्लाह के हुजूर उसके घर जाकर सजदा करें और ये याद रहे कि हम उसके बंदे हैं उसके ग़ुलाम हैं उसका हुक्म मान कर ज़िंदगी गुजारने वाले हैं इसी तरह पूरे हफ्ते में एक दिन जुम्मे का बनाया ताकि सब लोग जमा हो जाएं और फिर ये याद करें कि हम इस दुनिया में क्यों आए हैं इस दुनिया में ज़िंदगी गुज़ारने का तरीक़ा कौन सा है और फिर साल में ये रमज़ान का महीना मुकर किया इसमें पूरे महीने वो तरबियत दी हमें कि हमें मालूम रहे कि अगर उसका हुक्म आ जाए तो वो हलाल को भी हराम कर देता है वो खाना वो सब चीज़ें जो हलाल हैं रमज़ान के महीने में फजर से लेकर मगरिब तक हमारे लिए ममनू हो जाती है ये जब हम खाना पीना नहीं करते तो हम अल्लाह का हुक्म मान रहे होते हैं ये है उसका मकसद ये हमसे वो चाहता है वो यही चाहता है क़ुरान में उसने फरमाया कि मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बंदे मेरे शुक्रगुजार बने मैं ये नहीं चाहता कि मेरे बंदे मेरे हुक्म के मुखालिफ बनकर ज़िंदगी गुजार कर मेरे हुजूर आए और इसी यही जो हमें याद दहानी है इसी का एक पूरा ये नमूना रमज़ान का महीना है इस रमज़ान के आखिरी अशरे में हम दाखिल हो चुके हैं जब हमने रमज़ान शुरू हुआ तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की उस दुआ से शुरू किया था जिसमें अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी और अल्लाह के रसूल ने आमीन कहा था ये वो रमज़ान का महीना जिसे हासिल करके हम अल्लाह के अल्लाह को राज़ी कर सकते थे और अपने लिए उसकी रज़ा हासिल कर सकते थे इसके आखिरी अशरे में हम दाखिल हो चुके हैं इसी के आखिर अशरे में वो रात है जिसे शब कदर कहा जाता है और जिसके लिए हम सबको पता है बचपन से हमने वो सूरत याद की हुई है इना अनजल नाफ़ी लद्र बेशक हमने इसे इस रात में नाजिल किया जो बहुत अज़ीम नात है रात है जो वो रात है जो बहुत मरतबे वाली रात है जिसमें अलैहिस्सलाम अंदाज़ा लगाइए ये, ये वो फरिश्ते हैं जो सिर्फ़ नबूवत का पैगाम लेकर आते थे मगर फरिश्तों के साथ इस रात में सलाम ज़मीन पर उतरते हैं अमामा इब्न हजर असकलानी ने फतः बारी में एक रिवायत की कि ज़मीन पर शब कदर की रात में इतने फ़रिश्ते आ जाते हैं कि ज़मीन तंग हो जाती है उनके लिए अल्लाह अकबर इतनी अजीम रात है ये तो अजीम रात को हासिल करने के लिए अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश किया करो आखिरी दस दिन की ताक रातें इक्कीस तेईस पच्चीस सत्ताईस और उनतीस की रातें इनमें तलाश करो कि अजीम रात कौन सी रात है ये मकसद ये था कि अगर अल्लाह का अल्लाह और उसका रसूल तो किसी एक रात को भी बता सकते थे जिस तरह हमारे यहाँ बर सग़ीर में मशहूर है कि सत्तमी शब है ये मगर मुस्तंद हदीस हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आखिरी ताक रातों में इसे ढूंढने के लिए फ़रमाया कहा गया है ना अंदाज़ा लगाइए ये, ये रमज़ान का महीना जिसमें एक फ़र्ज सत्तर फ़राइज़ के बराबर सवाब होता है और नवाफिल और सुन्नतों का सवाब फ़राइज़ के बराबर हो जाता है और इस मुक़दस रात में इस तबारक रात में इस मुबारक रात में अल्लाह ने फरमाया कि ये रात अगर आप मिल गई तो हज़ार महीनों से अफजल रात है ये इतनी बड़ी रात के लिए फ़रमाया कि इसे तलाश करो मिल जाए तो इसमें दुआ करो आज जो एक स्पेशल छोटी सी बात कहनी है वो इस पूरे रमज़ान और इस रात के बारे में कि एक मुसलमान का नसबुल कैन नसबुल क्या है इस दुनिया में ना मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तना फरमाती हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से पूछा कि अल्लाह के रसूल अगर मुझे शब कदर मिल जाए तो मैं क्या दुआ मांगूँ अकबर मुझसे अगर कोई कहता कि क्या दुआ मांगूँ तो मैं तो पता नहीं क्या क्या दुआ मांगता रहा इसके लिए मगर अल्लाह के रसूल ने क्या अजीम बात फरमाई कि ए आय शब क़दर अगर मिल जाए तो अल्लाह से दुआ करना अल्लाह उन न काफन तो हिब्बलफवा फ़ाफो अन्नी अल्लाह तू माफ़ करने वाला है माफ़ करने को पसंद फरमाता है हमें माफ़ कर दे अल्लाह पर ये ये है इस ज़िंदगी का रसबा ये है इस ज़िंदगी का निचोड़ ये है इस ज़िंदगी की कामयाबी कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे अगर माफ़ हो गए उसकी तरफ़ से तभी उसका जो वादा है जो उसकी रज़ा है वो हमें मिलेगी मेरे भाई और मेरे अजीद क्या ख़ूबसूरत पैगाम है क्या अजीम पैगाम है कि अरे अल्लाह तू बख्शिश को पसंद करता है माफ़ करने को पसंद करता है तू माफ़ करने वाला है बख्शने वाला है हमें माफ़ कर दे यही है इस रात का पैगाम यही है रमजान का पैगाम ये रमज़ान जो गुज़र रहा है आखिरी दिन है इसके अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारी ज़िंदगी इस तरह गुजरे कि तू हमसे राज़ी हो जाए तू माफ़ करने को पसंद करता है तू माफ़ फरमाने वाला है तू हम सबको माफ़ कर दे तू हमें दीन और दुनिया में कामयाब कर दे आमीन या अलैना इल्ला अल अबला व आखिर दामाना अनिलहमदुल्ल है रबिलामीन